फ्रिज खराब हो गया है और टेक्नीशियन बुलाने का मन नहीं है। फ्रिज कूल नहीं कर रहा, अंदर लाइट है लेकिन ठंडा नहीं कर रहा। और सर्विस वाले बोल रहे हैं 1500 3000 रुपए। अब देखो असली गेम। बस अपने फ्रिज की फोटो या वीडियो चैट जीपीटी फैक्ट एआई में अपलोड करो और लिखो फ्रिज कूलिंग इशू डायग्नोस करो। एआई तुरंत बताएगा कंप्रेसर इशू है या नहीं, गैस लीक का डाउट है या नहीं, कंडेंसर कॉइल डर्टी है या नहीं, और सिंपल स्टेप्स देगा। बैक साइड क्लीन करो, पावर रीसेट करो, टेम्परेचर सेटिंग चेक करो। ऐसे और एआई हैक्स देखने के लिए रिलाइट सर्विस हब को फॉलो करो। और नेक्स्ट कौन सा अप्लायंस फिक्स करना है गौरी, कमेंट करो और